देखो ये है मिट्टी का ज्वालामुखी विस्फोट जिसमें जमीन से लगातार मिट्टी निकलती रहती है और लगभग 10 मीटर की ऊंचाई तक उछलती रहती है। ये काफी डेंजरस भी होता है क्योंकि इसमें 90% मीथेन गैस निकलती है। इससे निकलने वाली मिट्टी में सड़े हुए अंडे जैसी लपटें आती है जो जानवरों को काफी आकर्षित करती है। सन 1997 में त्रिनिदाद में 60 मीटर से भी अधिक ऊंचाई का मिट्टी का ज्वालामुखी आया जिससे पूरा गाँव काले कीचड़ में दब गया। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए।